ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬ੍ਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਅਚੀਵਰਸ ਡ੍ਰੀਮ ਕੋਟਕਪੂਰਾ ਤੋਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਇੱਕ ਬੜੀ ਬਿਗ ਅਪਡੇਟ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਪੀਟੀ ਨੂੰ ਅਸੈਪਟ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਅੱਜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 777-8 ਬੈਂਡ ਲੈਣੇ ਕਾਫੀ ਡਿਫੀਕਲਟ ਹੋ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਪੀਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਕੋਰ ਲੈ ਕੇ ਆਪਦੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਯਾਨੀ ਕਿ PR ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹੁਣ PT ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲਿਸਨਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ 84 ਤੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ 3 ਮੋਡਿਊਲ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 66 ਸਕੋਰ ਤੁਸੀਂ ਲੈਣੇ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੋ ਜਾਓਗੇ 777-8। ਇਹ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਬਿਗ ਨਿਊਜ਼ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਆਲਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰ ਪਾ ਰਹੇ ਜਾਂ 777-8 ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੈ ਪਾ ਰਹੇ, ਹੁਣ IRCC ਵੱਲੋਂ ਨਿਊਜ਼ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਉਹ PTE ਪੀਅਰਸਨ ਟੈਸਟ ਆਫ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੈਪਟ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਡੇਟ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਅਫੈਕਟ ਹੋਏਗਾ ਇਹ ਨੈਕਸਟ ਅਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਅਪਡੇਟ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮ ਕਰਾਂਗੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਅਚੀਵਰ ਪੁਆਇੰਟਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਰੌਣਕ ਕੈਂਪਸ ਦੀ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਯੂਨੀਕ ਸਕੂਲ ਆਫ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਜੋ ਕਿ ਸਮਾਲਸਰ ਮੋਗਾ ਵਿਖੇ ਸਥਿਤ ਹੈ। ਯੂਨੀਕ ਸਕੂਲ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਇੱਕ ਵਰਦਾਨ ਹੈ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਇੱਥੋਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਪਣਾ ਸੁਨਹਿਰੀ ਭਵਿੱਖ ਬਣਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਅਚੀਵਰਸ ਪੁਆਇੰਟਸ ਕੋਟਕਪੂਰਾ ਦੀ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਯੂਨੀਕ ਸਕੂਲ ਆਫ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਵਿਖੇ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਅਚੀਵਰਸ ਪੁਆਇੰਟਸ ਦੀ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਅਤੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੇ ਫਿਊਚਰ ਪਲਾਨਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਖੂਬ ਰੌਣਕਾਂ ਲਗਾਈਆਂ ਗਈਆਂ। ਆਓ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯੂਨੀਕ ਸਕੂਲ ਆਫ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਸਮਾਲਸਰ ਮੋਗਾ ਵਿਖੇ। ਦਰਸ਼ਕੋ, ਪੰਜਾਬ ਪਲੱਸ ਚੈਨਲ ਪੇ ਆਪਕਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਆਜ ਹਮ ਆਏ ਹੈਂ ਯੂਨੀਕ ਸਕੂਲ ਆਫ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਔਰ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਰ ਕੇ ਸਾਥ, ਜਿਨ੍ਹੋਂਨੇ ਆਪਣੀ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵਿਟੀ ਕੇ ਸਾਥ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੜੀਆ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਇਸ ਸਕੂਲ ਕੋ ਆਗੇ ਲੈ ਕਰ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਜੈਸੇ ਹਮਨੇ ਦੇਖਾ ਕਿ ਫੈਬ ਕੇ ਜੋ ਅਵਾਰਡਸ ਹੋਏ ਉਸਮੇਂ ਇਸ ਸਕੂਲ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੜੀਆ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਮੱਲੇ ਮਾਰੀ ਔਰ ਸਰ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਂ। ਸਰ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਆਪਕਾ ਹਮਾਰੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸ਼ੋਅ ਮੇਂ। ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਆਈ ਵੁੱਡ ਲਾਈਕ ਟੂ ਥੈਂਕ ਟੂ ਯੂ ਟੂ ਕਮ ਹੇਅਰ ਐਂਡ ਕਵਰ ਅਸ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ। ਸਰ ਐਜ਼ ਫਾਰ ਐਜ਼ ਦਿਸ ਸਕੂਲ ਇਜ਼ ਕੰਸਰਨ, ਯਹਾਂ ਪਰ ਹਮ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਗ੍ਰੀਨਰੀ, ਯਹਾਂ ਪਰ ਹਮ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਇੱਕ ਇਕਾਂਤ ਕਾ ਵਾਤਾਵਰਨ, ਸ਼ਹਿਰ ਸੇ ਦੂਰ ਬਿਲਕੁਲ ਇਕਾਂਤ ਜਗ੍ਹਾ, ਔਰ ਯਹਾਂ ਪਰ ਹਮ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਇੱਕ ਐਸਾ ਫੀਲਿੰਗ ਆਤਾ ਹੈ ਜੈਸੇ ਹਮ ਲੋਕ ਪੜ੍ਹਨੇ ਜਾਤੇ ਹਨ ਤੇ ਨਾ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਮੇਂ ਜੈਸੇ ਹਮ ਲੋਕ ਸੈਲਫ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲਈ ਜਾਤੇ ਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਚੂਜ਼ ਕਰਤੇ ਥੇ ਤੋ ਵੈਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪਰ ਬੰਦੇ ਕਾ ਮਨ ਕਰਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਲੋਕ ਯਹਾਂ ਆ ਕਰ ਪੜ੍ਹੇ। ਸਹੀ ਕਹਾ ਆਪਨੇ कि ये स्कूल जो है ना तो शहर से बहुत दूर है ना ही शहर के बिल्कुल बीच में है। ये ऐसी जगह पे है जहाँ पे हम विद्यार्थियों को स्टूडेंट्स को प्रॉपर एडुकेट कर सकते हैं और उनके भविष्य को बना सकते हैं। हम कोशिश करते हैं कि वी विल प्रोवाइड अ बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर इन दिस एरिया टू स्टूडेंट्स इन वेरी लो कॉस्ट। फैप अवार्ड में भी हमारे स्कूल को बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए लो बजट में बेस्ट अवार्ड मिला है एंड फॉर दिस आई थिंक अवर मैनेजमेंट विज़न इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। हमारी मैनेजमेंट का जो विज़न है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है इसके लिए। उनकी सोच ये है कि हम कम से कम कॉस्ट में अच्छे से अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है अपने बच्चों को दें और वो बच्चे देश में जाके विदेश में जाके हमारे स्कूल का, हमारे समालसर का, हमारे पंजाब का नाम रोशन करें। सर समालसर जो एक कस्बा है लेकिन हम देखते हैं कि बागापुराना से, हम देखते हैं कि कोटकपूरा से, इवन फरीदकोट से बहुत दूर दूर से बच्चे लोग यहाँ लगा रहे हैं, इतने स्कूल आते हैं बीच में, क्या कहना चाहेंगे कि उनको जब कुछ दिखता है, जब उनको यहाँ का एटमॉस्फेयर, यहाँ के बच्चे जो है वो राइज करते दिखाई देते हैं तो ये जो स्कूल है वो इतनी दूर तक फैलता है और बहुत दूर दूर तक गांव से, क्योंकि यहाँ पर बस फैसिलिटीज़ जो है अवेलेबल है, यहाँ आप बच्चों को घर से ही लेकर आ जाते। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे बच्चे जो है कोटकपूरा से भी आते हैं, बागापुराना से भी आते हैं और इवन यहाँ पे भक्ता भाई का है
वहाँ से भी बच्चे हमारे पास स्टडी के लिए आ रहे हैं, और उसका एक ही कारण है कि हम यहाँ पे बेस्ट फैकल्टी प्रोवाइड कर रहे हैं, बेस्ट फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं, और हमारा मोटिव इस एडुकेशन का बिजनेस बनाना नहीं है, हमारा मोटिव है बच्चों की ऑलराउंड डेवलपमेंट, और इसी के लिए हम हमेशा कॉन्टिन्यूस अपने एफर्ट्स कर रहे हैं और करते रहेंगे। सर, अगर हम बात कर लें, फरवरी का महीना है, प्लस टू के एग्ज़ाम होने जा रहे हैं थोड़े दिनों में, और बाकी एग्ज़ाम भी होने जा रहे हैं, और ये स्कूल अब एडमिशन्स के लिए, जैसे बच्चे जो छोटे छोटे बच्चे आते हैं, पनीरी आती है, उसकी एडमिशन आपने जनवरी से शुरू करी है, लेकिन अब भी चालू है एडमिशन, और उन बच्चों के लिए एक ऐसा एटमॉस्फेयर है कि उनको घर की याद नहीं आती, जब वो बच्चे आते हैं तो वो रोकर नहीं आते स्कूल में, उन बच्चों को एक विज़न रहता है कि हमने स्कूल में जाना है, उनको मज़ा आता है, क्योंकि आप लोगों ने स्टडी को, आप लोगों ने उनके प्लेइंग को ऐसा बनाया हुआ है कि जिसमें बच्चों को यहाँ आकर अपनी अम्यूज़मेंट होता है। एक्चुअली हमने सिस्टम ही इसी तरह का बनाया है कि हम बच्चों को पूरा दिन ना पढ़ा के ओनली हाफ डे उनको स्टडी करवाते हैं और हाफ डे उनको इंजॉयमेंट करवाते हैं थ्रू अ डिफरेंट एक्टिविटीज़। मीन्स हम स्टडी थ्रू प्ले वे मैथड करवाते हैं, और टीचर भी इसमें उतने ही इन्वॉल्व रहते हैं जितना कि कोई बच्चा प्ले के लिए इन्वॉल्व रहेगा। सर, अगर हम बात कर लें स्कूल की, जैसे हमने देखा कि पिछले दिनों में खेलों का बहुत बड़ा आयोजन यहाँ पर हुआ डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर भी, और ये स्कूल जो हमेशा मोहरी रहता है हर तरह की एक्टिविटीज़ के लिए, फिजिकल एक्टिविटीज़ की बात करें हम लोग, प्लेइंग की बात कर लें, चाहे हम लोग कल्चरल एक्टिविटीज़ की बात कर लें, भंगड़ा की बात कर लें, गिद्दा की बात कर लें, तो ये स्कूल एक ऐसा स्कूल है जिसमें ऑल राउंडिंग डेवलपमेंट है बच्चों की, और बच्चों को उसी तरीके से जैसे आपके डीपी साहब हैं वो बहुत ही बढ़िया तरीके से बच्चों में इंटरवीन करते हैं उनके साथ, और उनको एक बढ़िया नेटवर्क दे रहे हैं, और आपके जो कल्चरल वाले हैं आपने मतलब हर चीज़ को यहाँ मेंटेन किया हुआ है। ये हम सभी के प्रयास से ही हुआ है, अगर आप बोलें कि मेरे अकेले से हुआ तो ऐसा नहीं है, सारी मेरी जो टीम है वो सारे इसी और एफर्ट करते हैं कि बच्चों की ऑलराउंड डेवलपमेंट हो, और इसके लिए हम हमेशा प्रयास करते रहेंगे। मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ कि अब हमने शुरू किया है बच्चों को अलग अलग गेम्स के लिए ट्रायल, हर संडे हम उसके लिए ट्रायल रख रहे हैं और बच्चों को सिलेक्ट करेंगे, और उसमें हम एडुकेशन में भी उनकी जो ट्यूशन फीस है उसमें भी उनको रिवेट दिया जाएगा, नियर अबाउट 50% to 100% रिवेट हम दे रहे हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थी हमारे साथ जुड़ें और वो अपने भविष्य को उज्जवल बनाएं। पर्सनली मेरा मानना है कि कोई भी टेक्नोलॉजी जो है वो टीचर को रिप्लेस नहीं कर सकती है, और जब भी हम टीचर हायर करते हैं तो हम यही बोल के हायर करते हैं, यही देख के हायर करते हैं कि कोई टीचर बाय चॉइस आ रहा है या बाय चांस आ रहा है टीचिंग प्रोफेशन में। तो जो टीचर बाय चांस आते हैं डेफिनेटली दे आर नॉट एबल टू क्रिएट द इंटरेस्ट इन द स्टूडेंट्स, बट दो जो टीचर बाय चॉइस आएगा वो डेफिनेटली स्टूडेंट्स में इंटरेस्ट क्रिएट करेगा और टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को इंटरेस्टिंग बनाएगा। तो हमारा प्रयास यही है कि हम अच्छे से अच्छे टीचर अपने स्कूल में हायर करके बच्चों का फ्यूचर अच्छी तरह उज्जवल बनाएं। तो मैं यही चाहूँगा कि आप अच्छी तरह पढ़ें और अच्छी तरह एग्ज़ाम दें और अच्छे मार्क्स लेके अपना पेरेंट्स का, टीचर्स का और स्कूल का नाम जो है वो रोशन करें। थैंक यू, हैव अ नाइस डे। Thank you.
लैब है, तुसी देख सकते हो इत्थे बच्चे रोबोट्स वगैरह बनाने सीखते ने। तो इधर साढ़े कोल 3D प्रिंटर है, किसी भी टूल की जरूरत होवे तो बच्चे इत्थे बना सकते ने 3D प्रिंटर दे विच। साडे कोल एस्ट्रोनॉमिकल टैलीस्कोप आ जिहदी सहायता दे नाल बच्चे हैवनली बॉडीज़ नू देख सकते ने, उन्हां दी स्टडी कर सकते ने। हल्कियां तुसी इधर देख सकते हो बच्चों दी अचीवमेंट्स ने, इसे लई अलग अलग कंपीटिशन करवाए जाते हैं तो बच्चे मल्ला मारते हैं इन्हां कंपीटिशन्स दे विच। ये तस्वीर Now, welcome to the physics lab. Here, students perform various experiments related to the physics. There we have pasted different charts. Our article, chemistry lab is fully equipped. All the apparatus are available in the chemistry lab according to the strength of the students. There we have evidence. The apparatus related to the biology. It's a common saying that music is a language of our soul. So here we have a music lab where students enjoy their music classes. You can see here. Let's have a look at school library, which is fully loaded with thousands of books. Number of books are there in the library, story books, other books related to higher studies, science lab manuals, dictionaries, books related to art, and many more. Students enjoying in the grounds, playing kho-kho. Volleyball ground where students enjoy the games. School also provides bus facility to the students of nearby villages. So you can see here number of the buses are there. Bacho Ronak campus di program de vich tuhanu swagat hai. Eh jehda program hega eh achiever point wale jehde ne unna de naal attach karke assi Punjab Plus channel utte de rahe hain. जिदे च यह अपने इमीग्रेशन के बारे और आईलैट्स के बारे अचीवर पॉइंट वाले गाइड करते हैं, वो कल्चरल थोड़ा जहा होकर असी स्कूल नाल प्रमोट करके पंजाब प्लस चैनल के उत्ते हमेशा पिया रहेगा। जो अज का प्रोग्राम है रौनक कैंपस की जो भी तुम खोलोगे ऑनलाइन वो खुल जूगा, हाउ टू गो अब्रॉड, ठीक है ना। जो इन्होंने इधर रहना उन्होंने भी अपनी परसनैलिटी डिवेलपमेंट किदा करनी है, किदा तुम इंग्लिश के नाल अटैच होना है। वरिंदर जी साढ़े नाल ने जोड़े अचीवर पॉइंट के इंजीनियर ने जोड़े बाय प्रोफेशन इंजीनियर तो बाद 15 साल का तकरीबन एक्सपीरियंस है इस फील्ड के कोटकपुरा अचीवर पॉइंट जोड़े उधरले एरिए बच्चे है उन्होंने वाकफी होने भी अचीवर पॉइंट का नाम काफ़ी हैगा। गल कर रहे हैं वरिंदर जी, वरिंदर जी स्वागत है तुहाडा, की कहना चाहोगे? तो नाल ही प्रिंसीपल सर का जिन्होंने सानू अज एक अपरचुनिटी दिती है कि बच्चों असी उन्होंने फ्यूचर के अकॉर्डिंग एक प्रोपर गाइडेंस दे सकीए। हाँ जी बच्चो, ताड़े चो कौन कौन जो है अब्रॉड स्टडी करना चाहना है आप? हाँ जी, जिहड़े जिहड़े स्टूडेंट इंडिया दे विच आपदा कैरियर बनाना चाहते हैं वो हैंड रेज करियो। अच्छा बच्चो, ताड़ा स्ट्रीम केड़ा है? स्ट्रीम केड़ा है कमर्स साइंस। ताड़ा बच्चो कमर्स, कैनेडा आस्ट्रेलिया दे विच जा सकते हो। सेम एज इट जो साइंस वाले बच्चे है जो नॉन मैडिकल है तो कोई भी इंजीनियरिंग फील्ड के
आपकी इंजीनियरिंग कर सकते हो, जिमें इलैक्ट्रीकल का हो गया, इलैक्ट्रॉनिक्स का हो गया, मकैनिकल का हो गया। जोड़े मैडिकल वाले स्टूडेंट है वो आपके रिलेटिड इस फील्ड के जोड़े जे तुम कैनेडा के जाना है तो तुम ज़्यादा कोर्स मिलेंगे ECE अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन का कोर्स मिलेगा, हेल्थ साइंस का कोर्स मिलेगा, फार्मेसी टैक्नीशियन का मिलेगा, नर्सिंग का कोर्स है, ये तुम कोर्स कर सकते हो। पर इस तो पहला एक एलिजिबिलिटी होंगी है जी आपको पूरी करनी पैंती है जिहड़ा कि साडा आयल्स का एग्जाम होंदा है। आयल्स दे नाल तुसीं PTE का भी एग्जाम दे के तुसीं कैनेडा दे विच आपदी स्टडी कर सकते हो। आयल्स दे नाल नाल हुण PTE नूं भी एलिजिबल करता है। सिर्फ पहले की सीगा असीं आयल्स करके ही अब्रॉड जा सकते सीगे, हुण तुसीं आस्ट्रेलिया दे विच PTE चाहे आयल्स कीता होवे तां वी जा सकते हो। कैनेडा दे विच वी दोनों दे विचों जिहड़ा वी तुसीं एग्जाम दोगे वो करके तुसीं उत्थे स्टडी कर सकते हो। इनिशियली तुहानूं की है कि इन्हां दे विच 6 ईच बैंड चाहिए आयल्स दे विच, यानी कि लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग ते स्पीकिंग सब चो तुहानूं 6 चाहिए है। जे तुसीं PTE कर रहे हो तो 55 ईच चाहिए है। तुहानूं आना चाहुंदे है एक बारी तुसीं साडे कोटकपुरा इंस्टीट्यूट अपना अचीवर्स पॉइंट दे नाम ते दी डेमो दी क्लास फ्री है, तुसीं क्लास लगा के देखो, उस तो बाद तुसीं डिसाइड करियो जे अच्छा लगेगा तुसीं उत्थे प्रोसीड कर सकते हो या अदर जिथे भी तुहानूं अच्छा लगेगा। जिहड़ी भी बेस्ट सर्विस होएगी तुहानूं उत्थे ट्रांसपेरेंट जो भी सर्विस मिलेगी। जिहड़े इंडिया दे विच आपदा कैरियर बनाउणा चाहुंदे है तो देखो इंग्लिश तो बिना किसी भी असीं मल्टीनेशनल कंपनी दे विच जॉब नहीं कर सकते गे। इत्थे भी तुहाडी पर्सनैलिटी दीआं क्लासिज है, स्पोकन दीआं क्लासिज है, वो सारी ही सर्विस तुहानूं असीं दांगे। ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਡੈਮੋ ਕਲਾਸਿਸ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜਾਊਗਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਤਲਬ ਨਾਲ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਹੋਏਗੀ, ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਸਪੈਸ਼ਲ ਡਿਸਕਾਊਂਟ ਵੀ ਦੇਣਗੇ ਸਰ, ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਣਗੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਕ ਸਲਿੱਪ ਜਿਹਦੇ ਸਰ ਦੇ ਸਾਈਨ ਹੋਣਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜੇ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਆਇਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ 1000 ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਿਸਕਾਊਂਟ ਕੀਤਾ ਜਾ, ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਪੋਕਨ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਕੋਰਸ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ 500 ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿਸਕਾਊਂਟ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। ਐਨੀ ਕਰੋਸ ਕੁਐਸਚਨ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਗਏ ਹੁੰਦੇ ਆ ਮਾਪੇ, ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਹੁੰਦਾ ਆਈਲੈਟਸ ਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਜਾਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਫੰਡਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਹੋਵੇ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਭੁਲੇਖਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ, ਤਾਂ ਵੈਲਕਮ ਹੈਗਾ, ਸਾਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨੇ ਗਾਈਡ ਕਰ ਦੇਣਗੇ ਸਰ। ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਆਈ ਵੁੱਡ ਲਾਈਕ ਟੂ ਥੈਂਕ ਟੂ ਅਚੀਵਰ ਪੁਆਇੰਟਸ visit our school and guide our students. I also want to tell to our student, if they have any query regarding the IELTS, please ask. Apne favorite show Achiever Point presents Ronak Campus. Achiever Point presents Ronak Campus. Awaaz nahi aa rahi. Achiever Point presents Ronak Campus. Achiever Point presents Ronak Campus. Koi dance, koi singing, dance karke dikhaoge? Easy. Singing karega koi? Thank you.
Yeah.
कुड़ियां सदा ना पैना रल के जो पानी अज पत्तना लंघ गया उन्हें फेर नी आना पल के प्रोवाइड किया जाऊगा। थैंक यू थोड़ा सारा। एक बार लास्ट शो का नाम बोल दो।